मेरा आगे तू घूमी। ऊंचे हिमालय की देवभूमि, ठंडे पानी की ये देवभूमि, देवताओं की ये भूमि, देवभूमि मेरा आगे तू घूमी। सूबे हुंदी यख जल जांदू चूल्हा, चाय की केतली से हुंदी यख सूबा, भार बेटी जब आंदा यख लोग, यखी बस जांदू जो देवभूमि घूमा। गोदा झंगोरा यख उगदू जो धान, देवी को घर और देवता को स्थान, गंगा भी यख च और चार धाम, तभी च देवभूमि यख को नाम। बीटे है फोक पर ट्रिप दिलाए, गाने हमारे लोगों को नचाए, जो कहते थे बस के तुम्हारे ना गाना, आज गाने हमारे वो लूप पे चलाए। रामी भौराणी भी यख कचा, जीतू बगड़वाल भी यख कुचा, देवभूमि का वासी हम गर्व से रहंदा, पहाड़ी तुम पहाड़ी हाँ चख भी जा। का वासी मैं रहता हूँ दूर, अरोटा है गाँव खसपट्टी का खून, मैं जाऊँ मसूरी हाँ कभी कभी, क्योंकि बांझ की छाया में मिलता सुकून। ऊंचे पहाड़ जब लगे मंडान, शो करूँ जब मैं हिल जाए मैदान, खान पान पहाड़ी हम पहाड़ की शान, चर्चे है क्या उत्तराखंड महान। रास्ता पहाड़ का भूलू ना कभी, कल्चर पर मोट करूँ मैं शहर से सही, लोग बोले टॉर्नेडो के गाने इंसेन, ढोल डोमो बजता गेंदा गेंद। जब देवभूमि से गया मैं फिर लोगों ने है घूरा, लोग बोले पहाड़ी तेरी टोन रंग भी है बुरा, आके तेरे छोटे भाई भाई कौन ये होगा भाई, ये अपना ये अमित तेंदुरा। देवभूमि यानी देवों का घर, ये हम देवों के छाव में है बेफिक्र से, ऊंची आवाज में देवों को पूजते, डरते मसाड़ क्योंकि हम उत्तराखंड से। पैर जमीन पे पर फिर भी ऊंचाई में रहते हम, ठंडी हवाओं का नशा मैं खींचू दम, बढ़ती जा रही है ये आग, हूँ मैं पहाड़ से स्ट्रेट आउट ऑफ पहाड़, स्ट्रेट आउट ऑफ पहाड़। मैं सपनों की रेस में चूम लूं आसमान, इन पर्वत की चोटी से रुकते नहीं नदी जैसे हम है लहरें, बहते ही जा रहे हम भाई सारे गहरे। पहाड़ों पहाड़ों में है बसते हैं गाँव, मंदिरों की घंटी सुबह की पहचान, देवभूमि उत्तराखंड